10 11 बस कर भाई। 13 ओहो भाई गुल्लक में पैसा निकलता ना ऐसा निकल रहा रिम में डर यहाँ से। अच्छा तो क्या करते हैं? हेलो ब्यूटीफुल पीपल मेरे दोस्तों, सो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रॉक एलिफेंट 3.0 और आप है चेतन प्रकाश वैष्णव के साथ। ब्यूटीफुल सी सुबह है, बहुत सुंदर है, चिड़िया गाना गाती हुई, आहा हा, हवा, ठंड बहुत है यहाँ पे। तो अभी टाइम बज रहे 9, तो निकलना है अभी। एक्चुअली लेट इसलिए निकल रहे हैं ताकि शॉप्स ओपन हो जाए, क्योंकि मेरे जो टायर का गाड़ी है ना उसको रिप्लेस करना है। 8-9 गाड़ी नहीं है। उसके बाद अभी क्या करना है बोले तो 3 एरिया है जहाँ से हम निकल सकते हैं। एक तो है जो रेगुलर वे है जो जिससे हम आए थे ओंगोल से, यहाँ से नेल्लूर, नेल्लूर से ओंगोल, ओंगोल से मिर्यालगुड़ा, मिर्यालगुड़ा से नलगोंडा, नलगोंडा से हैदराबाद। और एक जगह है ये गुडूर से निकलता है, नलामला फॉरेस्ट टच होके जाता है। तो गाड़ी सेट है, अभी निकलेंगे। डोसा, बस ये डोसा खाएंगे और निकलेंगे। 6-18 किलोमीटर लेफ्ट। भाई साहब फाइनली इतनी खुशी, भाई साहब मिल गई दुकान। एंड हियर वी आर एट दिस KGM, दिखा तो मैं आपको। सो ये है अभी नेल्लूर में बोले तो बोले नहीं, एक मॉल आएगा और एक भी है रेंज स्क्वायर इसके ऑपोजिट में यहाँ पे। और भाई का शॉप भी कल बंद था क्योंकि पोंगल था बोल के। फाइनली भाई साहब फाइनली डलवा देता हूँ मैं स्पोक्स, डला के फिर निकल सकते हैं। दिस इज शॉप फॉर कॉन्टैक्ट। हे गाइस, अभी किम्स हॉस्पिटल में हूँ मैं। किम्स हॉस्पिटल में हूँ लेकिन कुछ सीरियस नहीं है। भाई साहब वो गाड़ी ठीक कर रहा, मेरे को वॉशरूम लगी और सामने देखा भाई गांव नहीं है, सिटी है ऑब्वियसली। अच्छा वाला कौन सा रहता बोलता, सामने हॉस्पिटल दिखा मेरे को, मैं घुस गया। नीट वॉशरूम भाई साहब एकदम ठीक। अभी वापस दुकान पे चलते हैं। भाई को बोलते भाई फटाफट कर ले, निकलते हैं। दिखा दो थोड़ा नेल्लूर आपको, ऐसा लगे नेल्लूर। ये किम्स हॉस्पिटल है। तो फ्रेंड्स काम शुरू हो रहा अभी, अंकल करने वाले। ये रहा गाड़ी का स्पोक्स। लगभग 8-9 निकल गए भाई रिस्क नहीं लेना। एक्चुअली मैं सोचा नलामला फॉरेस्ट के थ्रू जाएंगे एंड वहाँ पे एक ड्रॉबैक क्या है बोलते, एक तो 2 घंटा 10 मिनट वेस्ट जाएगा, राइट। ऊपर से वो एरिया में दुकान मिलना बहुत मुश्किल है। सो मैं बोला रिस्क नहीं लेते इस बार। अगर जाना है तो अलग से चला जाऊंगा एक बार नलामला फॉरेस्ट, ट्रिप अलग बना लूंगा, लेकिन रिस्क क्यों लेना खाली पीली। इससे बेटर है बना लेते भाई, यहाँ पे बना के आराम से जाएंगे, आराम से रहेंगे। डू नॉट टेक रिस्क व्हेन यू आर इन हाईवे। मेरा यही महत्वपूर्ण क्या बोलते उपदेश है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 बस कर भाई। 13 फोक्सा जागे बिल्कुल 13 चले गया भाई साहब। रिम कितना बेंड है ये? हाँ रिम बेंड है, रिम तो वो मार देता है थोड़ी से। ठीक है, 900 रुपये हो गया इसे। हाँ 900 रुपीज। सो भाई साहब लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, 13 स्पोक्स निकले हैं। 13 मैं बोला अच्छा हुआ इससे नहीं गया भाई कंटिन्यू, खाली पीली गाड़ी खराब होता, कुछ भी होता, करा दी तो होता। तो इज आस्किंग फॉर 900 रुपये लगते, देखते करा लेंगे भाई, करा के आराम से जाएंगे, दिक्कत क्या हो रही। तो भाई साहब निकल चुका है टायर, अभी इसमें से हवा निकाल के पूरा स्पोक्स फिट करके फिर वापस इसमें डालेंगे, काम खत्म। ये भाई साहब ये है एक्चुअल रिम। ओ भाई साहब अच्छा खासा बचा ही क्या था करके इसमें। बस देखो थोड़ी इससे चल रही थी गाड़ी सीधे। हाँ भाई साहब है यस ऑफ कोर्स। अभी जो शेविंग कर लिया मैं,
नीट लुक दिखता है थोड़ा सा। ये थोड़ा ना बाइक पे जाते ना पूरी बाल की ना A to Z हो जाता है। समझ लो A to Z में कितनी गालियाँ शुरू होते हैं उसमें से। हाँ है ना भाई? अभी ठीक दिख रहा? अभी अच्छा दिख रहा हूँ मैं? अभी अच्छा है, गाड़ी के साथ उतना अच्छा नहीं है तो आप स्मार्ट दिख रहा हो ना। बॉलीवुड हीरो? अरे चिराग भाई, चिराग अरे बॉलीवुड हीरो हो गया वहाँ की। सो फीलिंग गुड यार, थोड़ा सा नीट वीट रखे तो बोला जब तक कर लेते बोल के। भाई का रिप भी रेडियो आ रहा। चिराग देखेंगे, दिखा दो तुम्हारे को। तो गाइस मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, फिटिंग हो चुकी है। टायर ऑलमोस्ट अभी फिट करने वाले हैं इस पर। तो अभी यहाँ से टोटल हैदराबाद 477 किलोमीटर है और ओंगोल 133 किलोमीटर है। टाइम बज रहा है 1:20। तो ओंगोल पे लंच करने का प्लान है। तो लगभग सोच रहा हूँ 2 घंटा या 4 घंटा। क्या है ये? अच्छा तो क्या करते हैं? ऐसा गए तो सीधा ओंगोल है, ये पूरा ओंगोल है। ऐसा ऊपर से पूरा हाईवे है दूसरा वाला है। और अब यहाँ से हम जा रहे हैं वो पर्टिकुलर रेस्टोरेंट खाना खाने के लिए। तो दोस्तों मैं खड़ा हूँ इस पे, ये ओंगोल आ चुके हैं। यहाँ से गए तो ओंगोल है और अपने को यहाँ से जाना है अडान की। एंड दिस इज ओंगोल फॉर यू ऑल, दिस इज ओंगोल। ये मेरी गाड़ी है और यहाँ से गए तो पूरा ओंगोल है। और यहाँ से अपने को सीधा जाना है अडानी की। अडानी से सीधा मिर्यालगुड़ा, मिर्यालगुड़ा नलगोंडा, नलगोंडा से हैदराबाद। लेट्स क्रूज इट 186 किलोमीटर फ्रॉम हियर टू मिर्यालगुड़ा। मिर्यालगुड़ा में मिलेंगे मेरे दोस्त को, फिर वहाँ से थोड़ा सा स्टॉप करेंगे, फिर निकलेंगे वहाँ से। लेट्स मूव इट आउट। तो गाइस जैसे आप ओंगोल से अगर जाओगे तो आपको चीराला ऑप्शन मिलेगा। चीराला अगर जाना है तो आप जा सकते हो, अगर इफ यू वांट टू गो टू अ बीच। चीराला इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल प्लेस। वहाँ अगर आप आंध्रा से गुजरते गुजरते अगर आपको दिख रहा है चीराला, तो यहाँ पे आप जा सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। भाई साहब, एवरीवन आउट देयर इन द सिटी, भाई साहब देख लो कितना प्यारा सा नज़ारा है ये। लिटरली भाई, लिटरली मज़ा आ रहा है ना। ये हाईवे पे टुवर्ड्स मिर्यालगुड़ा के रास्ते से, ओंगोल से मिर्यालगुड़ा के जाने के बीच में कितना ब्यूटीफुल है। वो सनसेट हो रहा है वहाँ पे। बाय बाय गाइस। तो अभी हम अडान की क्रॉस कर लिए, जस्ट वो है अडान की। अडान की क्रॉस करके सीधा मिर्यालगुड़ा जा रहे हैं। स्ट्रेट 80 किलोमीटर स्ट्रेट एक ही रोड दिख रहा है। तो सो प्रॉब्लम मैं फ़ोन को इसमें पाउच में डाल दूंगा। 80 किलोमीटर एक ही रोड है यहाँ से, तो फिर वहाँ से तो पता चल ही जाता है रोड मेरे को। फाइनली घर के जितने नज़दीक होते हैं ना, तो खुशी, उसकी खुशी अलग ही लेवल पे होती है। सो दैट हैप्पीनेस इज़ अनदर लेवल। जितना आप घर जाते हो उतनी एक्साइटमेंट होती है ना, ज़बरदस्त होती है। सो लेट्स गो देयर, रीच देयर। और बाकी किरकिरी ईरानी चाय पीएंगे यार। जय बजरंग बली महाराज की जय हो, जय हो, जय हो। भाई साहब ये मेरे को नहीं छोड़ रहा, ये मेरे पीछे आ रहा है, देखो। तो गाइस शायद अंधेरे में उतना दिखेगा नहीं। ये आंध्रा बॉर्डर है, ये आंध्रा बॉर्डर। ये हमने अभी जस्ट क्रॉस किया है। बस यहाँ से 30 किलोमीटर मिर्यालगुड़ा है। एंड थोड़ा सा अंधेरा है, थोड़ा सा कोऑपरेट कर लेना, उतना दिख नहीं रहा है। बट दैट इज आंध्रा बॉर्डर फॉर यू। दाचेपल्ली गांव का नाम है। भाई साहब ये गाड़ी तमिलनाडु स्टेट, आंध्रा स्टेट और तेलंगाना स्टेट, तीनों स्टेट को क्रॉस करके गई। किरा के भाई रॉयल एनफील्ड बाप होता है। सो भाई साहब अभी मैं हूँ तेलंगाना बॉर्डर पे, वाडापल्ली। तेलंगाना बॉर्डर का दिख रहा है, ये है तेलंगाना बॉर्डर का। उस तरफ वो पूरा जगनन्ना का है, इस तरफ पूरा केसीआर भाई का है। जय केसीआर, केटीआर, पूरा हैदराबाद, हाईटेक सिटी, सिकंदराबाद, पूरा यही से
ये है पूरा यहाँ से ये पूरा हैदराबाद, वो पूरा आंध्र प्रदेश बोलते हो जगन्नाथ के एरिया। अभी पेट्रोल भरा रहे हैं यहाँ पे। तेलंगाना में रेट 109.55 है, वेरियस इन आंध्रा 112 रुपये था। तो अभी फुल टैंक करा दे रहे गाड़ी को यहाँ पे आंध्रा सॉरी तेलंगाना बॉर्डर पे, तेलंगाना बॉर्डर क्रॉस कर लिए। तेलंगाना बॉर्डर वड़ापल्ली है ना जी। हाँ बस यहाँ से मिर्यालगुड़ा जाएंगे, फिर वहाँ से नलगोंडा, फिर वहाँ से हैदराबाद। सो 3 स्टेट्स तमिलनाडु, आंध्रा, तेलंगाना। किराक जर्नी, इट्स गुड। अभी फ्यूल फुल करा के फिर निकलते हैं भाई साहब। जस्ट रीच्ड, ये टी टाइम रेडी ढाबा का थे। ये वंशी भाई हाय इन्हें मेरा क्या बोलते हैं, इज माई कॉलेज मेट ऑफ श्री शक्ति, द ग्रेट श्री शक्ति होटल। भाई अपना कॉलेज का नाम हम लोग ही बड़ा करना और कोई दूसरा करता नहीं। सो मिर्यालगुड़ा से गया था, नहीं मिर्यालगुड़ा में था। सो जस्ट स्टॉप करके थोड़ा सा रेस्ट करके चाय पी के फिर निकलेंगे हैदराबाद को। चलो सो दोस्तों पहुंच गए हैदराबाद, मेरे घर पे, मेरे धन्नों के साथ। बहुत साथ दिया इसने मेरे को, ऑसम बाइक। सो फाइनली क्रॉस्ड, इसको बंद कर देता हूँ पहले मैं। सो फाइनली क्रॉस्ड 3 स्टेट्स, दैट वाज तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना। ब्यूटीफुल जर्नी, ब्यूटीफुल प्लेसेस, ब्यूटीफुल क्या बोल रहे यार, बस मज़ा आ गया और कुछ नहीं। जो राइडिंग एक्सपीरियंस है ना भाई साहब, अलग ही लेवल पे है। एंड और लोग भी ना, जब आप रोड पे जाते हो या देखते हैं आपको ना, वो भी एक दे गिव यू अ काइंड ऑफ रिस्पेक्ट दैट यू नो भाई साहब कहाँ पे जा रहे हो, कितना दूर जा रहे हो, कैसे जा रहे हो यार, वेरी गुड। हम तो कभी ऐसे कर नहीं पाए, बट देख के खुश होता है। दैट्स ऑल यार। थैंक यू टू ऑल एंड ईच एंड एवरी पीपल यार, थैंक यू सो मच। अभी मैं थका नहीं हूँ, मैं तो और भी एक 300-400 मार सकता हूँ, लेकिन क्या करते, काम भी करना पड़ता, यू नो, व्हेन यू हैव अ जॉब यू शुड डू दैट आल्सो। सो राइट नाउ आई विल एंड दिस वीडियो विद दैट। आपकी ज़िंदगी आपकी मर्जी, जो करना है करो, कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता भैंस की। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, शेयर, लाइक, प्लीज़ सपोर्ट। जैसे आप सब्सक्राइब करोगे तो मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और भी वीडियो बनाने का। टेल योर फ्रेंड्स टू सब्सक्राइब द चैनल, ठीक है। बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।